डियर व्यूअर्स, आज हम एक ऐसे प्लैनेट के बारे में पढ़ेंगे जो कि हमारे सोलर सिस्टम का फिफ्थ और सबसे बड़ा प्लैनेट है। इसका नाम जुपिटर या बृहस्पति है। ये लगभग 90% हाइड्रोजन और 10% हीलियम गैस का बना हुआ है। इसकी ग्रेविटी इतनी ज़्यादा है कि वो किसी भी एस्टेरॉयड और कॉमेट के ऑर्बिट को चेंज कर सकती है। इसलिए इसे हम सोलर सिस्टम का कॉस्मिक वैक्यूम क्लीनर भी कहते हैं। ये हमारे सन से लगभग 778 मिलियन किलोमीटर दूर है और ये लगभग 13.07 किलोमीटर पर सेकेंड की स्पीड से सूरज का चक्कर लगाता है। इसे अपना एक रोटेशन कंप्लीट करने में लगभग 9 घंटे लगते हैं और ये सूरज का एक चक्कर लगभग 12 साल में कंप्लीट करता है। इसके नेचुरल सैटेलाइट्स 95 है, जिनमें गैनीमेड भी है जो कि सोलर सिस्टम का सबसे लार्जेस्ट नेचुरल सैटेलाइट है। इस पे पाए जाने वाला ग्रेट रेड स्पॉट सोलर सिस्टम का सबसे बड़ा स्टॉर्म या तूफान है।